कनाडा ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। लोग घरों में महसूर हो गए। टोरंटो में सड़कें और गाड़ियां बर्फ से ढक गईं। शदीद बर्फबारी के बायस 150 से ज़ायद परवाजें मनसूख कर दी गईं। महकमा मौसमियात ने तूफान की वार्निंग जारी की है, जबकि मजीद 25 से 40 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का इम्कान है। कनाडा ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। लोग घरों में महसूर हो गए। टोरंटो में सड़कें और गाड़ियां बर्फ से ढक गईं। शदीद बर्फबारी के बायस 150 से ज़ायद परवाजें मनसूख कर दी गईं। महकमा मौसमियात ने तूफान की वार्निंग जारी की है, जबकि मजीद 25 से 40 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का इम्कान है। कनाडा ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। लोग घरों में महसूर हो गए। टोरंटो में सड़कें और गाड़ियां बर्फ से ढक गईं। शदीद बर्फबारी के बायस 150 से ज़ायद परवाजें मनसूख कर दी गईं। महकमा मौसमियात ने तूफान की वार्निंग जारी की है, जबकि मजीद 25 से 40 सेंटीमीटर तक बर्फबारी का इम्कान है।